दोस्तों, आप कैसे हो? आशा करूँगा आप सब अच्छे होंगे। अगर आप अच्छे नहीं हो तो मैं भगवान से प्रार्थना करूँगा आप जल्दी से जल्दी अच्छे हो जाइए। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास से 12 वाट डीसी एम्पलीफायर है। तो इसका जो साउंड है वो बिल्कुल साउंड बंद हो चुका है। तो हम एक बार इसको चेक करेंगे। डीसी मशीन में मैं 12 वाट इसको सप्लाई दूंगा और उसके बाद हम चेक करेंगे इसका आवाज़ आ रहा है नहीं आ रहा है। ठीक है, इसके अंदर क्या दिक्कत आ रही है। कस्टमर का कहना ये था इसके अंदर साउंड वगैरह बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो हम चेक करेंगे कि साउंड कैसा आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ से हम लगा देंगे इसको 12 वाट डीसी। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर लाइट आ चुकी है अभी। और एसडी कार्ड हमने मेमोरी कार्ड इसके अंदर पहले से लगा रखा है। तो अब हम एक बार स्पीकर लगा कर भी चेक करेंगे कि साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं साउंड का ये दोनों वायर है स्पीकर के वायर में लगा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, जो भी चीज़ होती है हम जेन्युइन वीडियो बनाते हैं आपके लिए, बिना फोल्ड बनाए हुए। बहुत सारे जो है यूट्यूबर वो क्या करते हैं कि पहले फोल्ड क्रिएट करते हैं उसके बाद वीडियो बनाते हैं, पर अपन ऐसा नहीं करते दोस्तों। यहाँ पर हम साउंड चेक करेंगे तो यहाँ पर बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा खर खर कर आवाज़ आ रहा है नॉइस का, बट साउंड नहीं आ रहा है। तो हम दूसरे वाले आईसी लगाएंगे अब। तो इसके अंदर भी बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने जो है इसकी ये शील्ड होती है ये आपको खोल लेना है अगर आपके पास खुली हुई नहीं है। ये खोलने के बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पे हाथ लगा के चेक करना आईसी हीट हो रहा है नहीं हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला आईसी बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है और ये वाला आईसी जो है ये कम हो रहा है। तो पहले जो हीट हो रहा है उसको हम चेंज करेंगे। तो आपको मैं दिखा देता हूँ, ये थोड़ा सा हमने पेस्ट लिया है और इस आईसी के ऊपर लगा के चेक करेंगे गर्म हो रही है नहीं हो रही है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना जल्दी मेल्ट हो रहा है जो पेस्ट है हमारा, और इस आईसी के अंदर बिल्कुल भी मेल्ट नहीं हो रहा है। ये आप देख सकते हो। ठीक है, वीडियो के अंदर आपको दिख रहा होगा। तो ये वाली आईसी हमारी ख़राब है और ये आईसी भी अभी हमें कंफर्म नहीं है चालू है ख़राब है। तो पहले हम इस आईसी को निकालेंगे, उसके बाद इस आईसी को चेक करेंगे। नहीं लगाने के बाद ये वाली आईसी चालू है ख़राब है। तो यहाँ पर हम इसको एम्पलीफायर को कर देंगे बंद। और फर्स्ट में हमारा जो है ये वाली आईसी ख़राब है, इसको हम कटिंग कर लेंगे या फिर आराम से इसको स्टेप बाय स्टेप निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हम इसको पहले स्टेप बाय स्टेप निकालेंगे। ठीक है, तो इसको निकालना बहुत ही आसान है। तो ठीक है, पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा हम पेस्ट लगा लेंगे अच्छी तरह से। ठीक है, तो यहाँ पर हम अच्छी तरह से सभी पिनों पे पेस्ट लगा लेंगे। ये आपको अच्छी तरह से दिख रहा होगा। सभी पिनों पे अच्छी तरह से पेस्ट लगा लेंगे। कोई भी पिन आपस में किसी भी जो पिन होती है उस पर अच्छी तरह से पेस्ट लगाने के बाद ये आता है डीसोल्डिंग पंप आता है, ये इस तरह से वर्क करता है। तो यहाँ पर हम सभी जो पिन हैं इस पंप की सहायता से डीसोल्डिंग कर लेंगे। दोस्तों, वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाकर लेकर आते रहते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करना। तो यहाँ से हम सभी पिनों को डीसोल्डिंग कर लेंगे इस पंप की सहायता से।
तो यहाँ पर आपको इस तरह से आईसी को थोड़ा सा इधर उधर घुमाना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस तरह से आईसी को रोटेट करना है, ठीक है। इस तरह से ऊपर नीचे करना है। तो जो आईसी के पिन वगैरह होगी वो टूट जाएगी, और जो पिने वगैरह हैं वो भी हम साफ़ करके वापस नई आईसी लगाएंगे, ठीक है। तो आपको दोस्तों कुछ भी वीडियो में समझ में ना आए तो मुझे कमेंट कर देना, मैं आपका कमेंट का ज़रूर रिप्लाई भी करूँगा। और आपको ये वीडियो देखने के बाद कौन सी दूसरी वीडियो देखने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से हम कटर की मदद लेंगे, थोड़ा सा कटर से कट करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो आईसी निकल चुकी है, बट 2-3 जो पिन हैं वो रह गई है। तो इन पिनों को साफ कर लेंगे। डिसोल्डिंग वायर होता है दोस्तों आपके पास, ये होना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको दिखाता हूँ डिसोल्डिंग वायर। तो यहाँ पर हम ये वाला डिसोल्डिंग वायर जो होता है दोस्तों आपको ये मार्केट में मिल जाएगा। तो इसकी वजह से हम सभी जो पिने वगैरह हैं सब साफ़ करेंगे। ये आपके पास डिसोल्डिंग वायर होना चाहिए दोस्तों। तो यहाँ पर हम जो पिने हैं इनको अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर हमें सभी जो पिने वगैरह हैं वो साफ़ कर लेंगे। दोस्तों ये पिने वगैरह डिसोल्डिंग ना हो तो आपको कुछ नहीं करना है, ये पेस्ट लेना है। थोड़ा सा यहाँ पे पेस्ट यूज़ कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, बट प्लीज़ वीडियो को स्किप करके ना देखें, क्योंकि फिर बाद में आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो मेरी गुजारिश है आपसे कि आप वीडियो जो है वो पूरा देखें, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है पिने वगैरह जो रह गई है हमारे आईसी की वो सभी साफ़ कर लेंगे। तो यहाँ पर जो पिने वगैरह हमने सभी पिने जो है साफ़ कर लिए अच्छी तरह से। तो यहाँ पर सभी हमने पिने जो है साफ़ कर लिए। अब हम लगाएंगे नई आईसी। तो दोस्तों मैं आईसी ले लेता हूँ एक। ये आईसी आप दे सकते हो, 2 आईसी हम डालेंगे इसके अंदर। पहले एक डालेंगे, उसके बाद दूसरी डालेंगे। तो ये आप दे सकते हो बिल्कुल, इसके नंबर है 4440 डबल आईसी। तो यहाँ पर हम इसको लगा देंगे। पहले इसकी जो है जो टांगे वगैरह होती है इस तरह से पकड़ के हम सभी टांगे इस तरह से मोड़ लेंगे, ठीक है। और मोड़ने के बाद जो है इस प्लेट के अंदर हम बिठाएंगे। तो जो एक पिन रह गई है इसको भी हम निकाल लेंगे, ठीक है। ये आप दे सकते हो एक पिन रह गई है इसकी, हम इसको चिमटी से बाहर की तरफ खींच लेंगे।
इस तरह से ये साफ़ हो गई है। अब हम लगाएंगे नई आईसी। अब हम करेंगे इसको सोल्डरिंग, सभी पिनों को सोल्डरिंग करेंगे। पहले जो फर्स्ट वाली दोनों पिनें आमने सामने वाली कर लेंगे, उसके बाद दूसरी, फिर करेंगे तीसरी वाली। इस तरह से सभी एक एक करके सभी जो है सोल्डरिंग कर लेंगे। आपको ध्यान देना है कोई सी भी पिन रुक ना जाए। कौन सी भी पिन आपको ध्यान रखना है, छूट ना जाए, ठीक है, वरना फिर जो है आपका आईसी लगाने के बाद जो है आवाज़ वगैरह नहीं आएगा। तो आपको सभी पिनों को अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लेना है, जिस तरह से हम कर रहे हैं, देख सकते हो आप वीडियो के अंदर। ये आप देख सकते हो सभी पिनें हमने अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लिया है। अब हम इसको चेक करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो हम इसको 12 वाट डीसी करंट वापस देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसके अंदर हमारी लाइट आ चुकी है, ठीक है, ये आप देख सकते हो। अब हम लगाएंगे स्पीकर के वायर, और जो स्पीकर के वायर हैं आप देख सकते हो इस वाली आईसी के डायरेक्ट हम पहले चेक करेंगे यहाँ पे लगा के। तो यहाँ पर आप देख सकते हो साउंड आ चुका है, ठीक है। अब हम वायर पे लगाएंगे। कौन सा वाला वायर था, ये वाला था, ये वाला। दोस्तों ये वाली आईसी हमारी चल चुकी है, यानी कि ये चैनल हमारा चल चुका है। अब जो दूसरी वाली आईसी जो गर्म नहीं हो रही थी उसको भी हम चेक कर लेंगे वायर लगा के। तो इसको भी हम वायर लगा देते हैं। तो ये वाली आईसी भी नहीं चल रही, ठीक है, यानी कि हमारी ये वाली आईसी भी ख़राब है। तो हमें इसको भी चेंज करना है। तो इसको चेंज करने से पहले आपको इसको भी अच्छी तरह से जो हमारा पेस्ट है वो लगा देना है, ठीक है। ये वाला पेस्ट है, अच्छी तरह से इसको इस पे लगा देंगे आईसी के सभी पिनों पे। आपको अच्छी तरह से दोस्तों पेस्ट लगाना है, थोड़ी सी भी कंजूसी नहीं करनी है, क्योंकि जितना आप पेस्ट लगाओगे ना उतना अच्छी तरह से आईसी वगैरह जो है हमारी बाहर की तरफ निकलेगी, ठीक है, और काम करने में भी आपको मज़ा आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने पूरी तरह से आईसी के अंदर जो ये अपना पेस्ट है वो भर दिया है। अब हम डीसोल्डरिंग पंप की मदद से सभी को बाहर निकालेंगे। जो पुराना वाला इसके अंदर सोल्डरिंग वायर है आईसी का, इस तरह से आप देख सकते हो वीडियो के अंदर। दोस्तों ये बहुत ही अच्छा तरीका है आईसी को बाहर निकालने के लिए। इस तरह से आपको थोड़ी देर आयरन को रखना है, और जो पिन है उसके ऊपर रख के आपको इस तरह से डीसोल्डरिंग पंप है उसका यूज़ करना है। दोस्तों आपको अच्छी तरह से देखना है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको दूसरा कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर आप आईसी का काम सीखना चाहते हो तो आपको ये वीडियो शुरू से लास्ट तक देखना ज़रूरी है, तभी आप सीख पाओगे।
ठीक है दोस्तों, इस तरह से आईसी को बाहर की तरफ खींचना है। तो थोड़ा बहुत इसके अंदर सोल्डरिंग हो रहेगा, ठीक है, तो उसको भी हम साफ़ कर लेंगे। पहले ब्रश से इसको थोड़ा सा साफ क्लीन कर लेंगे। इस तरह से इसको भी रोटेट करना है। तो इस तरह से जो आईसी है हमारी वो निकल जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये वाली आईसी भी हमारी ख़राब है और सभी को डीसोल्डरिंग कर लेंगे। जो हमारा आईसी का बाकी का जो प्रिंट है रह गया उसको साफ़ कर लेंगे। तो ये जल्दी से हम इसको जल्दी से साफ़ करके दिखा दें आपको। ठीक है दोस्तों, इस तरह से या फिर दोस्तों अगर आपके पास डीसोल्डरिंग वायर नहीं है तो आपको एक ब्रश लेना है। ठीक है, इस तरह से ब्रश, मेरे को बहुत बढ़िया लगता है ब्रश वाला काम, क्योंकि डीसोल्डरिंग वायर कभी काम करता है कभी नहीं करता है। बट जो ब्रश का काम है वो एकदम देसी जुगाड़ है अपना। आपको इस तरह से आयरन को रखना है पिंट पे और उसके ऊपर जो है हमारा ब्रश घुमा देना है इस तरह से। ठीक है, बहुत ही फास्ट तरीका है दोस्तों आईसी वगैरह का डालने का, देख सकते हो आप। अभी हम जो डीसोल्डरिंग वायर यूज़ कर रहे थे उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा था आईसी को साफ़ करने के लिए, जो पिंट वगैरह है। और हमें ब्रश से कुछ नहीं करना है, बस इस तरह से हल्के हाथों से इस तरह से साफ़ करना है। ठीक है, ज़्यादा वजन नहीं देना है हाथ के ऊपर, क्योंकि जो प्रिंट है वो उखड़ भी सकती है। ठीक है, तो आपको थोड़ा सा इसको केयरफुली करना है। अगर आप नए हैं टेक्नीशियन तो आप डीसोल्डरिंग का वायर यूज़ करना, अन्यथा नहीं करना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आप देख सकते हो सभी पिने जो है हमारी इजीली साफ़ हो चुकी है। थोड़ी बहुत जो बच रही है वो भी हम कर लेंगे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से काम करना दोस्तों, जल्दबाजी में नहीं करना है। जल्दबाजी में काम बिगड़ता है ना कि बनता है, आपको पता होगा दोस्तों। टेक्नीशियन लाइन बहुत ऐसी है कि आपको बहुत ही आराम से काम करना है। ये हो गई हमारी सभी पिने और सभी पिनों को हम इसकी मदद से बाहर निकाल लेंगे। दोस्तों एक कटर भी आता है, वो मेरे पास अभी नहीं है, वरना मैं जो आईसी वगैरह का काम जो है कटर की मदद से ही करता हूँ, क्योंकि कटर से बहुत इजीली जो आईसी हमारी बाहर आ जाती है। ठीक है, बिना किसी प्रॉब्लम के। तो यहाँ पर हमें सभी पिने जो है साफ़ हो चुकी है। एक पिने जो है उसको भी हम साफ़ कर लेंगे। ये हमारी सभी पिने बाहर निकल चुकी है अच्छी तरह से। ठीक है दोस्तों, तो एक पिन जो रह गई है उसको भी हम साफ़ करेंगे। अब हम लगाएंगे हमारी नई आईसी। तो जो हमने आईसी निकाली थी वो किधर गई, ये रही। ठीक है दोस्तों, ये आईसी हम लगाएंगे इसके अंदर। तो पहले हम करेंगे इसको थोड़ा सा टेढ़ा इस तरह से, और हम आईसी को फिट करेंगे वापस इस तरह से। और जो पिने वगैरह हैं सभी हम अच्छी तरह से सोल्डरिंग करेंगे इनको इस तरह से। दोस्तों कौन सी भी पिन छूटनी नहीं चाहिए। ठीक है, ध्यान रखना है आपको, सभी पिनें सोल्डरिंग होगी तभी आपका काम जो है वो बनेगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो सभी पिनों को हमने अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर ही लिया है, देख सकते हो आप। दोस्तों आपको बस इतना सा ध्यान रखना है, जो प्रिंट है वो आपस में टकराए नहीं। अगर शॉर्ट हुआ तो जो आईसी आपकी वो ख़राब हो जाएगी, इसलिए आपको ध्यान रखना है। सभी पिन आपको अच्छी तरह से जूम करके एक बार दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हो उस कैमरे के अंदर आपको दिख रहा होगा, कोई सा भी प्रिंट आपस में टकराना नहीं चाहिए, आपको ध्यान रखना है। अब हम लगाते हैं वापस इसको करंट देने के लिए। तो अब हम चेक करेंगे, यहाँ से पहले आप देख सकते हो जो स्पीकर का कनेक्शन है, यहाँ से बाहर निकल रहा है और एक यहाँ से निकल रहा है और एक यहाँ से और एक यहाँ से। तो यहाँ पर हम चेक कर लेंगे एम्पलीफायर चल रहा है नहीं चल रहा है। तो हमारा एम्पलीफायर जो है चालू हो चुका है, आप देख सकते हो। तो अब हम यहाँ डायरेक्ट में लगा के चेक कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी जो पहले वाली आईसी डाल दी थी वो हमने चल गई है, और ये दूसरी वाली। ठीक है दोस्तों, ये दोनों आईसी हमारी वर्क कर रही है। मैं एक बार वायर भी आपको चेक करके दिखा देता हूँ लगाकर। ये पहली आईसी और ये दूसरी आईसी जो हमने अभी डाली है। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर जो हमारी पूरी तरह से ऑन हो चुका है वर्क के लिए, ठीक है। तो आपको ये वीडियो छोटा सा कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।